उस गांव की कच्ची गलियों में सरे शाम अंधेरे उतर आते हैं। हम बर्फ से कोई रास्ता निकालेंगे, मन के जुगनू जला लेंगे। मेरे पैरों में पड़ी ये सब पगडंडियां एक बर्फ पोश चोटी को जाती हैं, जहां सूरज भी धूप सेंकने को आता है। हम वहीं अपना मकान बना लेंगे,